आकाश की इस खूबसूरत दोपहर में खुश आमदीद। हमारे साथ आज यहाँ पर दो बहुत ही मशहूर कवाल मौजूद हैं, सलीम साबरी साहब और वसीम साबरी साहब, जो ख़ास तौर पे इस सेशन के लिए इंग्लैंड से तशरीफ़ लेकर आए हैं। बिफोर वी स्टार्ट ऑफ विद द सेशन फॉर्मली, आई जस्ट गिव अ वेरी वेरी ब्रीफ इंट्रोडक्शन अबाउट बोथ ऑफ दीज लीडिंग कवाल्स इन द यूके। Salim Sabri Saab is an internationally known Sufi Qawwal singer. He is the student of the world famous Haji Maqbool Ahmed Sabri of Sabri Brothers. He started his singing career at the age of 12. Coming from a musical Sufi background, the art of Qawwali was inherited by Salim from his maternal uncle, who is an established Qawwali singer in India. He has been fortunate enough to meet great artists like Ustad Nusrat Fateh Ali Khan, पंडित रवि शंकर, मेहदी हसन साहब। ही इज़ शागिर्द ऑफ उस्ताद जौहर अली खान पटियाला घराना एंड उस्ताद अजमल अली खान। ही इज़ बिन इनलाइटनिंग द ऑडियंस सिंस 1988 विद हिज एस्टैब्लिश्ड यूके ग्रुप एंड हैज़ परफॉर्म्ड एट यूके मेजर वेन्यूज लाइक क्वीन एलिजबेथ हॉल लंदन, एडिनबरा फेस्टिवल, रॉयल कॉन्सर्ट हॉल ग्लासगो एंड मेनी मोर। वसीम साबरी, नेफ्यू ऑफ सलीम साबरी, has been singing from an early age of 10. As Qawwali was already a big part of the family through Salim Sabri, Wasim was introduced to the art from an early age. He became Salim Sabri's shagird and officially started to learn from his uncle from a very young age, and possesses a natural, gifted, melodious and powerful voice which combines and complements Salim in a very beautiful way. Well versed in sargam and alap, Wasim is a natural talent who never fails to impress and move audiences and receive huge praise for his majestic, soothing voice. He also recites naat and nasheed. Qawwali ke tradition pe baat karte hue abhi hum kuch guftugu kar rahe the, aur us guftugu ke dauran ek badi mazedar baat hui, aur wo ye ke qawwali hamara bada apna ek musical tradition hai subcontinent ka, लेकिन उसके बावजूद जब तक हमें वेस्ट से पजीराई नहीं मिलती, जब तक वो वेस्ट से एंडोर्स नहीं होता, तब तक हम अपनी चीज़ को अपनाने में थोड़ी सी झिझक महसूस करते हैं, हम उसको ओन नहीं करते, विच इज़ वेरी वेरी अनफॉर्चुनेट। सो स्टार्टिंग ऑफ फ्रॉम दिस क्वेश्चन, आई वुड वॉन्ट टू आस्क सलीम साहब, लिविंग इन द यूके एंड टेकिंग अप कव्वाली एज अ प्रोफेशन, वेरी स्ट्रेंज इज़न्ट इट, हाउ डिड यू कम अबाउट इट? अच्छा, ये तो फिर इंतजार करना पड़ेगा आपको। एज यू मेंशनड, सूफीज़म इज़ बीन पार्ट। अच्छा, अभी आवाज कम आ रही। अच्छा, मुंह में डाल दूं? अच्छा अच्छा, तो सूफीज़म इज़ बीन पार्ट ऑफ माय फैमिली एंड फॉर 600-700 years. Originally, my ancestors must have migrated from somewhere in the Middle East, Turkey or Yemen or somewhere like that, and they came along through the, I think it was the Silk Routes or whatever at the time, and there was a port nearby, and they landed there, and I think they must have been accompanied by lots of Sufis. हमें तो ये कहा गया था कि हमारी फैमिली में, एंसेस्टर्स में, दादाओं में, नानाओं में कुछ बुजुर्ग भी हुए हैं तो सूफीज वगैरह, जिन्होंने प्रैक्टिसिंग सूफीज थे वो। तो जाहिर है कि हमारा जो बचपना गुजरा, तरबियत हमारी जो है ना, काफ़ी इस हद तक सूफीज़म के साथ जो है ना, पले बड़े हम लोग। सो वी यूज़ टू लिसन टू कव्वाली अ लॉट इन द हाउस। माय अंकल, लाइक यू मेंशनड, इज़ अ फेमस कव्वाली इन इंडिया, my mamu. So when I went to India the first time to meet them, basically the music hit me so hard that I thought, this is something that I really enjoy, as in like listening to, but I want to try and do it as well. So I think that was the beginning of the journey, somewhat. But
But yeah, I think genetically, the actual answer to your question why, I think it's probably genetics. That's probably what it is. नहीं वो तो हमें समझ आता है क्या होता है when they don't understand the language in which you are singing how do they react to it please आप लोगों से गुजारिश है telephones अपने switch off कर दीजिए उनको silent mode पे कर दें because then it disturbs the audience I think 70% of the crowd there was indigenous, so the local Irish people. And at the end of the concert, a lot of people came to me, and exactly what you're asking me is that we couldn't understand anything. I mean, there's so much many. यानी कि वो असर जो हमें कलाम सुन के समझ के आता है वो उनको समझे बगैर भी होता है आपकी ऑडियंस ये रूह की गिजा है कवाली रूह की गिजा बताइए बुजुर्गों तो लाइक यू हैव एवरीथिंग इन योर बॉडी नीड्स नरिशमेंट राइट द ब्रेन जिस्म द बॉडी लेकिन हम लोग ये भूल जाते हैं कि हमारे साथ एक रूह भी है जिसको हमें हाँ तो और उसके उसके लिए जो है ना या तो अल्लाह का जिक्र है या बुजुर्गों ने ये बताया कि म्यूजिक है यानी कि जो एक महफिल समा बांधा जाता है हमारे जैसी ऑडियंस के लिए जो ये चीज़ समझ सकती है आपके कहने का मतलब है कि जो वेस्टर्न ऑडियंस आपकी लफ्ज़ों को नहीं समझ पाती मगर वो भी वही उन पर भी वही वजहदारी होता है और वो भी उसी तरह उसको इन्जॉय करते हैं अच्छा एक बात मैं आपको बहुत मज़े बताता हूँ कितने लोग होंगे जो कलाम पाक को पढ़ते हैं क्या अरबी समझते हैं सर नहीं समझते हैं जस्ट रिसाइट द कुरान पढ़े जा रहे हैं लेकिन हमें इस बात का यकीन है कि इसके पढ़ने से हमें बरकत मिलेगी लेकिन तर्जुमानी कौन करता है इसकी बहुत कम लोग होते हैं जो एक्चुअली जो इसके डेप्थ में जाके इसका मतलब क्या है हालांकि अब तो माशाल्लाह से इतने ट्रांसलेशन वगैरह हो गए हैं कि इट्स क्वाइट एक्सेसिबल लेकिन स्टिल वी जस्ट रिसाइट मेजॉरिटी ऑफ द मुस्लिम वर्ल्ड आर रिसाइटिंग द कुरान एंड दे डोंट एक्चुअली अंडरस्टैंड व्हाट इट मींस वी प्रे नमाज फाइव टाइम्स अ डे वी रिसाइटिंग अलहम्द शरीफ इफ यू कैन जस्ट सूरह फातिहा की सिर्फ तफसील ले लें आप अल्हम्दुलिल्लाह उसमें सारी चीज़ें हैं तो लेकिन समझते नहीं हम लोग बस पढ़े जा रहे हैं तो इसी तरह से अगर किसी गैर उर्दू स्पीकिंग को या जो उर्दू ज़बान को पंजाबी ज़बान को फारसी ज़बान को नहीं समझते लेकिन जो म्यूज़िक के ज़रिए जो है ना उनकी दिल को जो है ना वो असर दिल पे असर होता है और दिल पे असर दिल तो जो है ना दरवाज़ा है असल मंजिल तो रूह है ना दिल तो दरवाज़ा है असल मंजिल तो रूह है जब रूह के साथ आपका जो ताल्लुक जुड़ जाएगा तो फिर जाहिर है कि फिर तो जब वो एक फिर दूसरी बात हो जाती है ना कि डायरेक्ट कनेक्शन जब होता है तो फिर लफ्ज़ों लफ्ज के पाबंद नहीं रहते हम अल्फाज जो है ना एक वो तो एक मीडियम है ना
लेकिन जब रूह बात करने लगे तो उसकी तो कोई ज़बान ही नहीं। और जहाँ तक म्यूज़िक की बात है, म्यूज़िक हैज़ नो लैंग्वेज, इट्स यूनिवर्सल, इट्स अ लैंग्वेज ऑफ लव, है ना। अच्छा ये बताइए कि कव्वाली तो कोई 13वीं सदी से इस दुनिया का हिस्सा रही है, बहुत सालों से कव्वाली जो है वो प्रैक्टिस की जाती रही है, लेकिन उसको जो इम्पोर्टेंस या जो पॉपुलैरिटी नुसरत फ़तेह अली खान साहब दिलवाए पूरी दुनिया के अंदर, वो शायद उससे पहले नहीं थी। वो पूरी दुनिया में रिकग्नाइज जो कव्वाली के एक जॉनरा को किया गया एज अ म्यूज़िक जॉनरा, वो खान साहब ने करवाया, इसकी क्या वजह है? देखिए कव्वाली जो है ना, इट्स नॉट फ्रॉम द 13th सेंचुरी एक्चुअली। ऑल जो लफ्ज़ है ना, ऑल कहते हैं इट्स लाइक हदीस, किसी चीज़ का आपका सेइंग, यू नो, ऑल कालक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये हदीसों में आता है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया। तो उस चीज़ को असहाबे किराम दोहरा देते हैं, बार बार दोहरा देते हैं, सही है ना सर जी? तो ये कॉल जो है ना, इसको ये बात कुछ हद तक सही है कि इस फॉर्म में जो कव्वाली आप बता रहे, लेकिन ओरिजिनल फॉर्म उस, अच्छा दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने का भी जिक्र, कि वो भी म्यूज़िक के बहुत माहिर थे, तो ये चीज़ कोई नई नहीं है। और सुर और ये चीज़ें तो ऐसी है कि जो जेनेटिक्स में है, सोचे बगैर तो बच्चे को भी आप फॉलो नहीं कर सकते, इसका कौन जवाब दे रहा है बताइए? बच्चा रो रहा है, आप कहेंगे खामोश हो जाओ, हो जाएगा नहीं, लेकिन आपने कोई मेलेडी वहाँ पे उसके सामने लगा दी या कोई गाना लगा दिया, तो क्योंकि उसका ताल्लुक उस चीज़ से है कि नाउ आई एम इन अ सेफ प्लेस, आई रिकॉग्नाइज दिस, ये बच्चा तो नया है यहाँ दुनिया में, तो कभी आ रहा है, हाउ इज इट रिलेटिंग टू दैट? कोई पुरानी चीज़ जिसमें जो कम्फर्ट जोन मिल रहा है ना उनको, बच्चे को, तो खामोश हो जाता है, सुकून से सो जाता है। तो यहाँ इस बात का मैं थोड़ा सा अपने वजात में यही कर रहा था कि कव्वाली कोई नई चीज़ नहीं, म्यूज़िक और ये तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत पहले से है। इस फॉर्म में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, गरीब नवाज जी हैं, मशहूर हैं जिनका अलकाबों में से उनका, तो उन्होंने जब वो हिंदुस्तान आए, हिंदुस्तान पाकिस्तान बांग्लादेश ये सारे मुल्क एक ही थे उस दिन, तो उन्होंने देखा कि हिंदुइज्म में ज़्यादातर जो है ना वो म्यूज़िक से उनकी जो है ना इबादत वो लोग करते हैं, उसको इस्तेमाल करते हैं। तो उन्होंने सोचा कि वैसे तो मैं अगर कोई तकरीर कर रहा हूँ तो कोई सुन नहीं रहा, ठीक है, सो ये कोई कॉन्स्पिरेसी नहीं थी कि जिन्होंने कोई किसी को फंसाने के लिए, और ऐसा नहीं था। तो उन्होंने सोचा कि भाई देखो जिस, अच्छा इसमें बहुत बड़ा सबक है, हम लोग यूके में रह रहे हैं एंड मैं तो हर जगह जहाँ भी जाता हूँ दुनिया भर में जाता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह की वजह से, जहाँ पे भी आप रह रहे हैं ना उनके कल्चर को अपनाना और उसकी ताज़ीम करना हमारा फ़र्ज है, और ये तो हमारा दीन भी बताता है, ठीक है ना। अब उन्होंने कितना बड़ा सबक हमें दिया गरीब नवाज ने, जिन्होंने 90 लाख मुसलमान करवाए है ना अपने, तो उन्होंने ये सबक दिया कि भाई उनका कपड़ा मानी ड्रेसिंग, उनका म्यूज़िक, उनका खाना वगैरह वगैरह अपनाने में कोई आप अपना दीन तो नहीं छीन लेगा आपसे है, बल्कि ये होगा कि दोनों कम्युनिटीज़ के दरमियान इत्तेफाक होगा, है ना। तो ये चीज़ बहुत ज़रूरी है कि हम ये माइंड सेट जो है ना, एक्चुअली यू नो ये इतनी गहरी बात है, जितने भी लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं ना अभी, देयर इज़ वन कॉमन थिंग रनिंग थ्रू इज ऑल एंड वी आर नॉट, सूफीज़म में ड्यूअलिटी नहीं है, सिंगुलैरिटी है, सूफीज़म में ड्यूअलिटी नहीं है, हम सब एक हैं, क्योंकि जो एनर्जी मुझ में है वही आप में है, इट्स कनेक्टिंग अस थ्रू द एनर्जी, व्हेन दैट एनर्जी इज रिमूव्ड यू आर नो लॉन्गर, बट द थिंग दैट्स इन यू विल मूव ऑन एंड इट केम फ्रॉम समवेयर, दैट नेवर डाइज,
हैं। तो ये जो यूनिवर्सल लॉ ऑफ लव जो है ना, बिकॉज वी आर थिंकिंग फ्रॉम आवर माइंड्स, वी हैव टू रिमूव दिस। इट्स अ वेरी अनफॉर्चुनेट सिचुएशन वेयर यू थिंक के भाई यार हम लोग भी खाते हैं, ये कम्युनिटी भी खाती है, चलो कोई मुख्तलिफ जो चीज़ें हैं ना, आपको कुछ और पसंद होगा और किसी और कम्युनिटी को ये, लेकिन प्रिंसिपली दैट्स व्हाट दे हैव टू डू इज ईट एंड ड्रिंक एंड रेज द चिल्ड्रन एंड वी हैव द सेम कॉमन गोल्स इन लाइफ। बट देर इज अ कनेक्शन एंड वी हैव टू, एंड दिस इज वेयर सूफीज्म कम्स इन के भाई। सो कमिंग बैक टू द पॉइंट, he recognized that look, these people are doing their worship through music and they're using instruments and what they're doing. Acha ye drupad jo hai na, aapko to pata hai drupad jo hai na, ek there is a classical music mein ek kism ka gana hota hai drupad pad hai jo sanskrit aur geeta ko jo hai na jiske uske jo bol hai usko pad kehte hain, dru kehte hain slow। तो पद को आहिस्ते पढ़ना द्रुपद, तो ये लोग ये म्यूज़िक इस्तेमाल करते थे उस ज़माने में 700-800 साल पहले, ज़्यादातर यही था। ख्याल गायकी तो बहुत बाद में आई, फिर गज़ल आई, ठुमरी वगैरह, और उससे पहले कवाली थी, कवाली। अच्छा द्रुपद भी बहुत पुराना पुराने ज़माने की चीज़ है, 3000 साल बताते हैं लोग कि मंदिरों में ये लोग इसी चीज़ को इस्तेमाल करते थे। तो जाहिर है कि ख्वाजा साहब ने जब देखा कि यार ये लोग तो हमारी तरफ इतना माइल नहीं हो रहे, हम अल्लाह की बातें कर रहे हैं, तो उन्होंने फिर वो चीज़ को अपनाई कि भाई ये इनके साज हैं और ये इन, तो उन्होंने उन्हीं साजों के ज़रिए पद को चेंज करके कौल बताए, जो हदीसें थी वगैरह वगैरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बताई थी। तो उस ज़माने में उस जो भी ज़बान चल रही थी, तो उसमें उन्होंने ये पैगाम पहुंचाया म्यूज़िक के ज़रिए, एंड इट बिकेम अ हिट, इंस्टेंट हिट, क्योंकि एक नई चीज़ आई है ना कि यार ये अच्छा। उनके पुराने ज़माने में तो दे रिकग्नाइज के उनके जो जो टेक्स्ट वगैरह जो उनकी बुक्स हैं ना, उनमें ज़िक्र है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। ये एक अलग बात है कि वो लोग इस चीज़ को दरगुजर कर रहे हैं, मानने को तैयार नहीं है, लेकिन हकीकत तो हकीकत है, एक्चुअली है उनके किताबों में लिखा हुआ। तो इन्होंने जब देखा कि भाई ये सिस्टम है इनका इबादत करने का, तो फिर उन्होंने ये इंट्रोड्यूस किया। उसके बाद जो है ना वो कव्वाली हज़रत अमीर खुसरो के ज़माने में उसको बहुत फ़रोग मिला, जिन्होंने तबला ईजाद किया, सितार, कितने तो राग बनाए उन्होंने, ये सारे जो गिनती का सिस्टम है क्लासिकल म्यूज़िक में, ये सब हज़रत अमीर खुसरो की देन है। तो ये इन्होंने फिर जाके इट टुक इट टू द नेक्स्ट लेवल, यू नो। जहाँ तक आपका सवाल है, आई हैवंट फॉरगॉट, यू डोंट नीड टू। तो अनफॉर्चुनेटली लाइक मी एंड वसीम वी वर बोर्न इन द यूके एंड वी रिकग्नाइज व्हाट यू आर ट्राइंग टू से हियर। Before Nusrat Khan Sahab, Sabri Brothers were the first group out of Pakistan, any group in any genre, they were the first group that actually went abroad and performed their art. They went to US, they came to the UK, etc., etc. So us zamane mein unhone Carnegie Hall USA mein, and they did 5 concerts. Carnegie is a big big honor to play at the Carnegie in USA, New York, yeah. And they filled it out for 5 consecutive nights, and those guys didn't have a clue ki ye log kya ga rahe hain, bas aur inka gana subhanallah sabir bradar ne। Unke baad jab Nusrat Khan aaye to unhone ek aur bhi jo hai na mazid acha unki mulaqat hui Peter Gabriel se। Peter Gabriel was wo ek Genesis mein the na, Vaseem, Genesis, yeah। तो जेनेसिस एक ग्रुप था, बहुत फेमस यूके का पॉप ग्रुप, फिल कॉलिंस का नाम सुना होगा शायद आपने, और ये पीटर गैब्रियल, ये 3-4 लोग थे उसमें। सो फ्रॉम आई नो पीटर वेरी वेल, मैं जानता हूँ उनको, तो अंदर से वो सूफ़ी है
अंदर से वो सूफी है, तो उनको जो है ना वो म्यूज़िक वर्ल्ड म्यूज़िक का बड़ा शौक था, तो उन्होंने एक वो बनाई, एक तंजीम बनाई, वो मैड वर्ल्ड ऑफ म्यूज़िक आर्ट्स एंड डांस। उन्होंने जाके फिर पहले तो साबरी ब्रदरन को उन्होंने प्रमोट किया, उसके बाद वो नुसरत खान साहब को प्रमोट करने लगे। अब खान साहब जब आए तो इनके जो ना बड़े बड़े फेस्टिवल्स होते थे, जहाँ पे एक हुमा जी को पता है, ग्लैडस्टनबरी, तारा को भी पता है शायद, ग्लैडस्टनबरी, वैसे ऐसे बड़े बड़े फेस्टिवल। तो एक रेडिंग में फेस्टिवल होता था वोमैट का, जिसमें मैंने भी बहुत दफ़ा परफॉर्म किया है, तो बड़ी तादाद में लोग आते हैं वहाँ पे, लॉट्स ऑफ पीपल अटेंड, एंड वो ज़्यादातर ऑडियंस है ना लोकल, जो अंग्रेज लोग हैं वो आते हैं वहाँ पे। अच्छा, वो भी हिप्पी टाइप के लोग सब, यू नो, रॉक म्यूज़िक वगैरह, क्योंकि और भी मुख्तलिफ सिम्स जो है ना वहाँ पे वो लोग प्रेजेंट करते हैं, सिर्फ कव्वाली नहीं होती। तो खान साहब बिके नम इंस्टेंट हिट। हमारी कम्युनिटी ने जब रिकग्नाइज़ किया कि यार ये गोरों को नचा रहे हैं, तो फिर हमने भी तस्लीम किया कि ये बहुत अच्छे हैं, उससे पहले भी बहुत अच्छे थे भाई, सही है कि नहीं? अनफॉर्चुनेटली ये बात हमारे जहनों से निकल जानी चाहिए, वी शुड बी प्राउड ऑफ हु वी हैव। हम तो वहाँ पे रह के हम तो जनरा गाड़ते थे, साबरी ब्रदर्स, खान साहब, अजीज मियाँ वगैरह, ठीक है ना, वी आर बोर्न इन द यूके। तो ये जो माइंड सेट है ना कि वेस्टर्न अपनाए, फिर भी जब भी हम लोग आर्टिस्टों की, तो इट्स अ वेरी सैड थिंग, कैन आई से दिस, दिस इज माई, दिस इज योर सेशन, यू कैन से व्हाट यू दिल की भड़ास निकाल रहा हूँ, कि मैं जब हिंदुस्तान का दौरा करता हूँ ना, तो हालांकि अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग बड़ी इज्जत करते हैं और आपने हमें बड़ी इज्जत दी, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का, ऐसी बात नहीं है, मैं बिल्कुल कंट्रोवर्शियल बात नहीं कर रहा, एज अ जनरल मैं बात कर रहा हूँ कि आर्टिस्ट बेचारे जो है ना, जो गरीब गुरबा आर्टिस्ट है ना, उनको इतनी यहाँ पे वो फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं है। हिंदुस्तान में जो है ना वो लोग आर्टिस्टों की बड़ी इज्जत करते हैं और उनको सपोर्ट भी बहुत करते हैं। एक यहाँ पे एक और भी कॉन्सेप्ट है कि ओ म्यूजिशियन है तो लो क्लास, ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हम तो सूफीज़म के बैकग्राउंड के, हम लोग वो जो एम वर्ड है वो लोग नहीं हैं हम, लेकिन वो होते भी तो क्या होता है ना। लेकिन वो एम वर्ड भी सर बड़ा कंट्रोवर्शियल वर्ड है, बेसिकली तो विरासत को आगे लेके चलने वाले लोग हैं ना, लेकिन उसकी कॉनोटेशन बहुत बुरी, हाँ तो बुरी नजर से क्यों, उसकी कॉनोटेशन बहुत बुरी, बिल्कुल। आपने बड़ी अच्छी बात की कि जब तक वेस्ट हमारी चीज़ों को एंडोर्स नहीं करता, हमें अपनी चीज़ों की कदर नहीं होती। हम आपको बहुत ज़्यादा अपना समझते हैं, लेकिन इस वक्त आप यूके से आए हैं, आपके मुंह से ये चीज़ इंडोर्स करवाना जो है ना, वो मेरे लिए इस वक्त बड़ा इंपॉर्टेंट है कि कवाली का ट्रेडिशन जो है वो यूके में आपने अलाइव रखा है, और आपके मुंह से ये इंडोर्समेंट हमारे लोगों के लिए बड़ी ज़रूरी है, क्योंकि इस वक्त आप यूके की तरफ से इस चीज़ को इंडोर्स कर रहे हैं। अच्छा, खान साहब ने अपनी कवाली में एक जिद्दत ये लाई कि उन्होंने फ्यूजन म्यूज़िक क्रिएट किया, विच मे बी connected with the western audiences a lot more than the traditional qawwali music, kyunki usme kuch beats aise istemal ki gayi, usme kuch instruments aise istemal kiye gaye jo traditional qawwali mein nahi hote, and maybe that was one of the reason that it became an instant hit with the audiences abroad. Tasavvur ye hai ki qawwali ka tradition jo hai wo ab it was a dying art aur wo ab khatam hota chala ja raha hai, लेकिन उसी तरफ अगर हम देखें रिसेंटली इन द लास्ट फ्यू ईयर्स वी हैव सीन के पाकिस्तान के अंदर जो शादियों के फंक्शंस होते हैं उनमें अब कव्वाली एक मस्ट इवेंट के तौर पे इंक्लूड कर लिया गया है। बहुत सारे लोकल कव्वाल जो हैं वो परफॉर्म करते हैं शादियों के ऊपर, एंड द यंगर ऑडियंसिस इज़ कनेक्टिंग टू इट, सो दैट्स अ वेरी पॉजिटिव आउटकम विच इज़ कमिंग नाउ, एंड आई वुड वॉन्ट योर ओपिनियन ऑन दैट, व्हाट डू यू थिंक? पहले तो ये मेरे उस्ताद हैं, उनके सामने बोलना मेरे लिए उस्ताद है। नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। अच्छा, तो पहले तो आपका पहला सवाल जो था ये कैसे हुआ, और एक मीर अनीस की शेर है, फितरत किया हर शख्स को कसाम अजल ने, जो शख्स को जिस चीज़ के काबिल नज़र आए। तो हमारी तरबियत ही इस कदर की गई, तो हम बुजुर्गान दीन से बड़े मुतासिर हैं,
और अकीदतमंद है और मुख्तलिफ़ उर्सों पे महफिलें इनेकाद की जाती थी हमारे बचपन में, तो हमारे मामू वहाँ कवाली में शिरकत करते थे, हम पीछे बैठते थे और मुतासिर होते। और दूसरी क्या सवाल पूछा आपने? मैंने ये पूछा कि जो हमारी यंगर ऑडियंस है अब वो दोबारा से कवाली के साथ कनेक्ट कर रही है, हमारे लोकल कवाल्स भी, नॉट वेरी अक्लेम्ड कवाल्स, आर आल्सो परफॉर्मिंग एट डिफरेंट वेडिंग इवेंट्स इन पाकिस्तान नाउ, और कवाली का ट्रेडिशन जो है वो अब रिवाइव कर रहा है, उसकी क्या वजह है आपके ख्याल में, कैसे यंगर ऑडियंस से कनेक्ट कर पा रही है? हकीकत तो ये है कि तो जहाँ उसकी मशहूर होते हैं हम पीछे चले जाते हैं उसकी, उसका असल मकसद हम नहीं समझते। तो कवाली तो सब सुनते हैं लेकिन वो सुनने की तमीज़ भी होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि बहुत मशहूर हो गया तो हम सुनते रहे। तो शुक्रिया वसीम। अच्छा, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि आपने आपका ताल्लुक साबरी ब्रदर से है, आपने अपनी ज़िंदगी में बेशुमार कॉन्सर्ट्स किए होंगे, कोई स्पेसिफिक सूफी पोइट का कलाम जिससे आप बहुत मुतासर होते हैं, या आपको कोई ख़ास ऐसा कोई सूफियाना कलाम जो पसंद है, और आपका फेवरेट परफॉर्मेंस जो है वो किस किस्म की? कलाम तो बहुत सारे हैं और बड़े पाए के शायर हुए हैं माशाल्लाह, फैज़ साहब के क्या कहने, सुभानअल्लाह। तो उनको भी हम आज जिस अंदाज़ से हम आपको इंशाल्लाह फैज़ साहब का कलाम रात को सुनाएंगे, शायद आपने कव्वाली में इस अंदाज़ को नहीं सुना होगा, शायद, दावा तो नहीं करता। लेकिन और भी हैं, अल्लामा इकबाल साहब हैं और हज़रत अमीर खुसरो के कलाम जो बहुत ही ज़बरदस्त माने जाते हैं, बहुत सारे शायर हैं जो जिनके कलाम हम पढ़ते हैं। और जहाँ तक कॉन्सर्ट्स की बात है, एवरी कॉन्सर्ट इज़ अ न्यू एक्सपीरियंस फॉर अस, वी लव एवरी सिंगल वन ऑफ आवर ऑडियंस। ऐसा नहीं है कि इसको अहम उसके ऊपर अहमियत दी जाए, ऐसा नहीं है। अगर हमने सुना कि लाहौर में अगर दाद मिल जाए तो आए हाय हाय कहते हैं जो लाहौर में जो कामयाब हो गया वो दुनिया में हो गया, कव्वाली की दुनिया में, ये बात तो सच्ची है। हमने तो मगर मुझ वो कहते हैं ना उसके हाथ मुंह में हाथ डाला है अभी तो नहीं नहीं ये तो आपने लाहौर को इज्जत बख्शी। दाता साहब को आते ही हमने हाजिरी दे दी थी, आते ही पहले जाके हमने सलामी दे दी कि भाई संभाल लेना। अच्छा, एक इंटरेस्टिंग सवाल आजकल के हालात के मुताबिक से, 2020 में पूरी दुनिया के अंदर जो कोविड आया और पूरी दुनिया बंद हो गई, सब काम बंद हो गए, हर शख्स घर में बंद हो गया और बहुत सारे बिजनेसेस मुतासर हुए, बहुत सारी बच्चों की पढ़ाइयाँ मुतासर हुई, दफ्तर बंद हो गए। एक तबका जो उससे बहुत ज़्यादा मुतासर हुआ वो हमारा परफॉर्मिंग आर्ट्स का तबका था, एंड आई एम नॉट जस्ट टॉकिंग अबाउट पाकिस्तान बट ऑल ओवर द वर्ल्ड, बिकॉज दी ऑडियंस परफॉर्मेंसेज स्टॉप्ड, देर वॉज नो पब्लिक इंगेजमेंट, देर वॉज नो डायरेक्ट कॉन्टैक्ट, फिजिकली कुछ आप परफॉर्म नहीं कर पा रहे थे। तो और यहाँ पे तो जब हम उन हालात का जायज़ा लेते हैं तो हमारी तो परफॉर्मिंग आर्टिस्ट और ख़ास तौर पे म्यूज़िक से ताल्लुक़ रखने वाले जो इंस्ट्रूमेंटलिस्ट हैं जो अकम्पनी करते हैं आपकी परफॉर्मेंसेस को, वो बहुत बुरी तरह मुतासर हुए। तो आपके काम पे इसने किस तरह असर डाला, आपने उसको किस तरह, उसकी कोई मिटिगेशन स्ट्रेटजी बनाई, कोई ऑनलाइन कॉन्सर्ट शुरू किए, किस तरीके से आपने उसको हैंडल किया? आमना जी, वी आर वेरी वेरी फॉर्चुनेट लिविंग इन द वेस्ट, अल्हम्दुलिल्लाह, हमें उस हद तक ज़रूरत नहीं पड़ी ये, लेकिन आई कैन इमेजिन कि बेचारे ये लोग जो म्यूजिशियंस की मैं बात कर चुका हूँ, उन्होंने कैसे दिन गुजारे हो गए बेचारे, क्योंकि रात को प्रोग्राम किया, सुबह बच्चों के लिए कुछ खाना के इंतज़ाम किया ना, इनका तो ऐसे ही गुजारा होता है। हमारे लिए ये हुआ कि हमें रियाज का टाइम मिल गया रियाजत हमने बहुत ज़्यादा वो फिर बढ़ा दी थी उसमें, और ऑनलाइन थोड़ा बहुत हमने सिखाया लोगों को, लेकिन वो वन टू वन वो वाली बात नहीं होती। हाँ, क्योंकि अगेन आई रिवेट बैक कि वो मीडियम जो बीच में आ जाता है ना, टेक्नोलॉजी, वो फिर कनेक्शन सही नहीं होता। वो ये वसीम तो बचपन से मेरे साथ, मेरी गोद में पला बड़ा, और इनको
जो आमने सामने बैठ के सिखाने का जो होता है ना, वो यू कैन शो द प्रॉपर फीलिंग एंड जो जो होती बात, स्क्रीन के आगे वो बात नहीं बन सकती। और आजकल तो इतने क्लासेस दे रहे हैं लोग यूट्यूब पे और इस पे और उस पे के पता नहीं क्या, ये कमर्शियल वो एक वेंचर बना दिया लोगों ने, ऐसा नहीं है। उस्ताद शागिर्दी जो पुरानी रस्में हैं ना वो बरकरार रखनी चाहिए, उसमें बरकत है। मुरादमंदी जो है ना, हम लोग हमारे सूफीज़म में भी ये होता है कि एक बैत का सिलसिला है तो उसमें वो चेन बनती है ना। तो देखें कोई माने ना माने, हमारा तो यही मान है कि वो फिर चेन से जो है ना वो सारा फैज़ वहाँ से चलता हुआ आपके तक पहुँचता है। यू बिकम अ लिंक विद दैट। बिल्कुल ठीक, टेक्नोलॉजी आपके लिए कुछ चीज़ें आसान तो कर देती है लेकिन वो ह्यूमन कनेक्शन बीच में से जब मिस होता है तो उसकी वो डेप्थ नहीं रहती, उसका वो असर नहीं रहता जो हम देखना चाहते हैं, और वो बड़ा ऑब्वियस है। आप जब ये कोविड के टाइम के ऊपर कोई कॉन्सर्ट्स वगैरह भी करते रहे ऑनलाइन या कोई इस किस्म की कॉन्सर्ट्स हमने किए? मैंने बताया ना बेलफास्ट में हमने जो कॉन्सर्ट किया दैट वाज ड्यूरिंग कोविड, बट वी हैड टू डू बेसिकली दे हैड अ बिग ओरिजिनली इफ देयर वाज नो कोविड इट वुड हैव बीन पैक्ड बट दे हैड सोशल डिस्टेंसिंग, सो हर दो चेयर्स जो है ना वो खाली, और फिर अच्छा, इस तरह से हमने किया था। तो कॉन्सर्ट्स तो हमारे हुए, कुछ कुछ हुए हैं, but there was a lot of limitations and restrictions regarding how many people were allowed to come and enjoy the and gather and congregate together, you know. So how many times have you ever performed in Pakistan before? I have performed at the Baba Sahib Zurs in Pak Patan Sharif. Okay. I performed with Amjad Sabri, and me were very close. All right. We were very very close. In fact, when we used to tour, when I used to tour with the Sabri Bills, me and Amjad were room partners. So we had a lot of memorable moments together, and so we toured Pakistan. I toured with Amjad in 1994, just after Haji Ghulam Farid Sabri passed away. I came for you know, the pay my respects to the family, and then we came to Pak Patan Sharif for the Urs, and then we went and did a few concerts around that area. I remember that. So that's 1994. Oh yeah, but and then I did come back to Pakistan, but I didn't come. I came for something else. I didn't do any music at the time. Yeah. So this is after a very very long time long, that you're going to be performing tonight. Absolutely, yeah. Oh great. और इसके अलावा आपकी इंडिया में कितने कॉन्सर्ट्स वगैरह कितनी frequently? इतनी frequent पहले बहुत जाता था मैं। हमारा जो सिलसिला है वो ख्वाजा गरीब नवाज से मिलता है, और कलियर शरीफ में स्पेशली हम साबरी हैं, तो साबिर अलाउद्दीन कलियरी रहमतुल्लाह भी हमारा सिलसिला है, तो हम अक्सर जाया करते थे वहाँ। और वहाँ पे दिल्ली में, मद्रास में, बॉम्बे में, और बड़ौदा, सूरत और अहमदाबाद, बहुत सारी सिटीज़ में हमने कॉन्सर्ट किए वहाँ, बहुत ज़्यादा। आई थिंक वी आर वेरी फॉर्चुनेट कि आप 94 के बाद अब हमारे सामने परफॉर्म करेंगे आज शाम को। मेरा आखिरी सवाल, और उसके बाद आई विल ओपन इट अप फॉर द ऑडियंस, के थ्रू आउट योर स्पिरिचुअल जर्नी ऑफ फॉलोइंग दिस ट्रेडिशन ऑफ कवाली, एनी स्पेसिफिक इंसिडेंट और सम सॉर्ट ऑफ कोई आपका ऐसी बात जो आप हमारे साथ शेयर करना चाहें, कोई ऐसा वाक्या जो आप हमारे साथ शेयर करना चाहें? देखो ये कुछ इंटीमेट बातें होती हैं, पर्सनल जर्नी की बातें होती हैं, लेकिन इसमें कोई शक नहीं है कि मैंने जो महसूस किया है इसके ज़रिए, कव्वाली के ज़रिए, सूफीज़म के ज़रिए, आई कैनॉट, दुनिया की दौलत एक तरफ, मैं इसको नहीं छोड़ सकता। अच्छा, अब मैं ये नहीं जानती कि इनमें से कितने लोग शाम को मौजूद होंगे आपकी कव्वाली के लिए। क्यों भाई, सारे होंगे ना। थैंक यू। अच्छा, मेरा ख्याल है कि अगर हम बिफोर वी ओपन द हाउस फॉर क्वेश्चंस, थोड़ा सा अगर आप कुछ गुनगुना दें हमारी ऑडियंस के लिए, वसीम और सलीम, हुएवर इज़ विलिंग टू जस्ट गिव अ वेरी वेरी स्मॉल नरेशन। बिस्मिल्लाह बेटा, बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह। शहे मदीना सुनो, इल्तिजा खुदा के लिए, करम हो मुझ पे
हबीबे खुदा खुदा के लिए हुजूर गुंचे उम्मीद अब तो खिल जाए तुम्हारे दर का गदा हूँ तो भीख मिल जाए भर दो झोली मेरी या मोहम्मद लौट कर मैं न जाऊंगा खाली भर दो झोली मेरी या मोहम्मद लौट कर मैं न जाऊंगा खाली कुछ नवासों का सदका अता हो कुछ नवासों का सदका अता हो दर पे आया हूँ बन कर सवाली भर दो झोली मेरी या मोहम्मद लौट कर मैं न जाऊंगा खाली। अच्छा एक सवाल जो मैं करना भूल गई थी जो आपकी अभी दोनों की डुएट परफॉर्मेंस के दरमियान मुझे याद आया, हम अभी बैठ के कुछ डिस्कस कर रहे थे कि कव्वाली परफॉर्म करना एक बड़ा इंटेलिजेंट काम है क्योंकि इतनी कोऑर्डिनेशन होती है ऑफ द म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट्स विच आर प्लेइंग एंड ऑफ ऑल द कव्वाल्स हु आर सिटिंग देयर। एक मेन कव्वाली तो जो परफॉर्म कर रहे हैं वो कर रहे हैं लेकिन बीच में जो आवाज़ निकलती है एक कोई एक अलाप निकलता है कोई एक सरगम शुरू होती है कोई एक अलग शेर शुरू होता है और फिर सारे उसमें मिल जाते हैं, ये हमेशा से प्रैक्टिस्ड होता है या ये आपकी सिंक्रोनाइजेशन ऐसी होती है कि ये वहाँ पे कभी भी एक चीज़ हम पढ़ेंगे वो हमेशा मुख्तलिफ होंगी दूसरी दफ़ा और ये हमेशा इम्प्रोवाइजेशन होती है। कव्वाली में कोई सेट नहीं होता। हाँ रिकॉर्डिंग अगर आप कर रहे हैं तो एक अलग बात है, लाइव परफॉर्मेंस में कहाँ से कहाँ हम निकल जाते फिर वहाँ वापस आ जाते हैं। दिस इज जस्ट बिकॉज यू पीपल प्रैक्टिस सो मच। नहीं ये एक अंडरस्टैंडिंग होती है हमें ये। अच्छा कोई मौजू शेर है जो जिस पे गिरा लगानी है आपने समझाने के लिए तो उसे तकरार कहते हैं कि एक शेर को आपने ले लिया फिर उसे बार बार कोई और शेर मिला मिला के उसको जो है ना समझाने की, तो ये चीज़ें ऐसी है कि वो बस इट्स इम्प्रोवाइजेशन। तो कव्वाल होने के लिए आपको उसमें स्पिरिचुअली सेंसिटिव होने के साथ साथ एक बहुत हाजिर दिमाग होना भी ज़रूरी है। उसमें मुख्तलिफ इस्तिलाहें होती है, ये बाकायदा एक सिन्फ होती है और लोगों की एक गलत फहमी है कि कव्वाल और गवैये में थोड़ी बहुत, लेकिन हर कव्वाल जो है वो गवैया हो सकता है लेकिन हर गवैया कव्वाल नहीं हो सकता। क्या कहें, क्या बात है। तो देखें ये भी एक अनफॉर्चुनेटली यू नो इन द म्यूज़िक फील्ड वी आर अवे फ्रॉम दीज थिंग्स, हमें इन चीज़ों से कोई वो नहीं है, हमें वी नॉट बॉदर्ड, ठीक है ना। लेकिन जब हम सुनते हैं फलां खान साहब ने यार ये तो कव्वाल हैं या फलां कव्वाल ने यार ये तो, ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। कव्वाली एक ऐसी सिंफ है कि जिसमें सारी गायकी आपको कव्वाली में, गज़ल में आपको कव्वाली नज़र नहीं आएगी, ठुमरी में आपको कव्वाली नज़र नहीं आएगी, ध्रुपद में आपको कव्वाली नज़र नहीं आएगी, ठीक है, कव्वाली में आपको ध्रुपद नज़र आएगा, ख्याल गज़ल सारी सिंफें का मजमुआ जो है कव्वाली है। तो कव्वाली बहुत बड़ा आर्ट है और कव्वाली ही क्लासिकल म्यूजिक का जो है ना गढ़ है, उसको अलग कर करके ना लोगों ने इसको अलग सिम्स बनाई है, लेकिन उसका अगर उसकी बिरयानी देखना चाहें तो कव्वाली बिरयानी से बड़ा खूबसूरत आपने उसको मुशाबहत दी है। आई विल ओपन द हाउस फॉर क्वेश्चंस नाउ इफ एनीबॉडी हैज एनी क्वेश्चन। जी प्लीज। वालेकुम सलाम बहन। जी जी बस आप कीजिए। नॉट एट ऑल आई थिंक नो नो एब्सोल्युटली नॉट, इट्स एनहांसिंग द मैसेज।
क्योंकि वी आर मूविंग इन टाइम राइट वी मूविंग इन टाइम विद रिगार्ड्स टू टेक्नोलॉजी एवरीथिंग एल्स यू नो वी मैच्योरिंग एज ह्यूमन बीइंग्स ऑल द टाइम या व्हाट यू हैड 100 इयर्स अगो व्हाट यू डिडंट हैव देन यू हैव नाउ राइट व्हाट यू विल हैव 100 इयर्स फ्रॉम नाउ यू डोंट हैव नाउ राइट सो इसी तरीके से जो है ना लेकिन ये जो यूनिवर्स जो देखें आप क्योंकि कव्वाली क्योंकि ये एक यूनिवर्सल मैसेज ऑफ लव है ठीक है इसमें यह है कि हर दौर में थोड़ा बहुत तो जो है ना इसमें चीज़ें मिलाई गई हैं जिसको जो है ना ताकि उस ज़माने के लोगों को जैसे पहले जो है ना सिर्फ एक तारा होता था और तबला होता था या रिदम पखावज वगैरह होती थी जब तबला आया तो तबला उन्होंने मिलाया फिर सितार आया तो सितार मिलाया फिर जब हारमोनियम आया हारमोनियम एक्चुअली इज़ एन अमेरिकन इंस्ट्रूमेंट दे यूज टू यूज़ दैट is to pedal it with their foot in the church it's like an organ yeah to jab ye log british jab yahan pe aaye unhone 18th century 17th 18th century when they came they wanted to use this for their church so they actually made the whole instrument ye hamare india pakistan ke logon ne dekha ki yaar ye pedal se ye log bajate hain lekin saaz bahut bada hai ye to aisa hona chahiye ki jo तो इन्होंने ये इनोवेशन तो देखें आप उनको देख के उन्होंने एक बाजा बनाया तो बाजा फिर हारमोनियम जो है कव्वाली में फिर उन्होंने इस्तेमाल करना शुरू कर दिया सो वी आर वेरी इनोवेटिव पीपल यू नो एंड वी शुड बी प्राउड वी शुड बी एंड इवॉल्व्स सो कव्वाली इवॉल्व्स सो मे बी इन 50 इयर्स टाइम देयर मे बी सम न्यू इंस्ट्रूमेंट्स दैट कम अलोंग दैट एक्चुअली फिट इन विद व्हाट वी डू बट वी यूज नाउ वी यूज अ कीबोर्ड इट्स एन इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंट 50 इयर्स अगो even 30 years ago they didn't use but it's something that we can use and integrate with our genre hum aisa saaz nahi use karenge jo bilkul you know so definitely अभी तक तो किसी ने इतनी किताब किसी ने लिखी नहीं है इंशाल्लाह इट्स अ गुड पॉइंट आप नोट करें वी विल डू सम वर्क ऑन दिस इंशाल्लाह इस दौर में तो नहीं लिखी है जो है हाँ वो लिखेंगे इंशाल्लाह नहीं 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 मैं नहीं लिख सकता हूँ बुजुर्गों ने लिखी हुई है ये बाबा साहब की बाबा फरीद गंज शक्कर ख्वाजा मोइनुद्दीन हाँ हाँ जी जी डॉक्यूमेंटेशन का तो फुकदान हमेशा से रहा है हमारे यहाँ अच्छा एक चीज़ मैं यहाँ बताती चलूँ और उसके बाद हम सेशन ख़त्म करेंगे बिकॉज अगला सेशन है कल एक डिस्कशन यहाँ पर हो रही थी अल्हम्ब्रा के अंदर कमिश्नर साहब जब आए हुए थे और उनकी तरफ से ये एक रिकमेंडेशन आई है कि अल्हम्ब्रा के अंदर कव्वाली की क्लासेस का सिलसिला शुरू किया जाए तो मोस्ट प्रोबेबली इन द कमिंग फ्यू मंथ्स वी विल बी स्टार्टिंग कव्वाली लेसन्स एट अल्हम्ब्रा एंड लेट्स सी हाउ फार वी कैन टेक दिस ट्रेडिशन आखिरी सवाल एंड देन वी रैप इट अप जी प्लीज If you know that in London, the amount of programs we do with the universities, we do a lot of work with the universities. And you talk in an audience primarily under the age of 20,
2022, yeah? Everybody's under that. And they're going crazy for Qawwali. Absolutely packed audiences. And, you know, it's such lovely, it's a great feeling because इन्होंने हमारे कल्चर को पकड़ के बरकरार रखना है तो ये वहाँ के बच्चे सोच रहे हैं और यहाँ के तो है ही माशाल्लाह। देखिए जी उसका ताल्लुक ये भी है कि हमें घर से वो चीज़ शुरू करनी चाहिए। मैं सलीम साहब को बता रही थी माई डॉटर सिटिंग देयर अभी कुछ दिन पहले मैंने घर में एक कवाली लगाई और मेरी बेटियों ने कहा क्या आपने ये लगा दी है माँ इतना शोर बंद कर दें प्लीज़ और बंद करवा दिया। चार पाँच दिन गुजरे एंड माई यंगर डॉटर केम टू मी एंड शी सेड आपने उस दिन वो क्या लगाया हुआ था तो मैंने कहा जिसमें बहुत चीज़ें रिपीट हो रही थी बार बार तो मैंने कहा वो ज़रा लगा दें वो मेरे दिमाग में घूम रहा है। तो इट्स लाइक हाउ वी टेल आर चिल्ड्रेन एंड हाउ वी कनेक्ट देम टू आर रूट्स एंड आई थिंक थोड़ी सी रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारे पे भी बनती है और हमें शुरू से उसको साथ लेके चलने की ज़रूरत है। थैंक यू वेरी मच फॉर अ वेरी इंगेजिंग ऑडियंस एंड आई एम रियली सॉरी वी हैव टू रश इट नाउ बिकॉज वी हैव टू स्टार्ट फॉर द नेक्स्ट सेशन। थैंक यू सो मच। थैंक यू एवरीबॉडी। इंशाल्लाह यू आर गोइंग टू सी अस टुनाइट ऑल ऑफ यू इंशाल्लाह। थैंक यू।